क्यों रो रही हो? उसे ऐसा सबक सिखाया कि जिंदगी भर किसी लड़की की तरफ मुंह उठाकर भी नहीं देखेगा। हम तो इसलिए रो रहे हैं कि तुमने उस बेचारे को इतनी बुरी तरह से मारा कि अब वो ठीक से चल भी नहीं पाएगा। खुद ही तो कह रही थी मारो, अब वो बेचारा हो गया। वो तो हमने गुस्से में कहा था। मैं तो तुम्हें खुशखबरी सुनाने आया था। खुशखबरी? कैसी खुशखबरी? मैंने अपने डैडी से तुम्हारी बात भी कर ली है। सच साथी? क्या कहा उन्होंने? कहने लगे तुम्हारी पसंद हमारी पसंद। वैसे तुम्हारी पसंद बुरी नहीं है। वो तो है, बड़े समझदार है तुम्हारे बापू। उन्होंने तो परसों हमारी मंगनी भी तय कर दी है। दैया, इतनी जल्दी? खैर कोई बात नहीं। अब तुम देखना साथी, हम इतने बन-ठन के आएंगे कि देखने वाले दंग रह जाएंगे। नमस्ते जी। मुबारक हो सूरज भांजी, मुबारक। थैंक्स फॉर कमिंग। मुबारक हो ठाकुर साहब। राणा साहब। नमस्ते। अरे बिटिया, हेलो। कैसी हो? नमस्ते भाभी। नमस्ते जी। अरे बिटिया कितनी सुंदर लग रही है तू। गॉड ब्लेस यू। हाँ साले साहब जी। माइक लेके आना। पाइप? घर में पानी बहुत है, अभी पाइप किस लिए? पाइप नहीं, माइक्रोफोन। फोन? सब मेहमान तो आ गए, अभी फोन किसको करना है? मर गए। माइक बोलने के लिए। हाँ हाँ। हेलो हेलो चालू है। भाइयों, आज मेरी अपनी पत्नी के साथ हमारी शादी की 25वीं सालगिरह है। इस खुशी के मौके पर आप सबने शामिल होकर हमारी खुशियों को चार चांद लगा दिए हैं। आज मुझे एहसास हुआ कि अपनी पत्नी के साथ 25 साल गुजारने के इनाम में कितनी बधाइयां मिलती हैं। एक पंथ दो काज। आज हमारी जिंदगी की खुशियों में एक खुशी और शामिल होने वाली है। हमें कहते हुए बहुत खुशी होती है कि आज हम अपने बेटे राजा की मंगनी की रस्म भी यहीं पूरी करने वाले हैं। और यह भी कहते हुए खुशी होती है कि हमारे खानदान की होने वाली बहू इसी महफिल में मौजूद है और हम अभी आपसे उसका परिचय करवाएंगे। हमारी होने वाली बहू है। एक मिनट डैडी। जीते रहो जीते रहो। माइक। ये मैं आप सबसे माफी चाहता हूं अगर मुझसे कोई गुस्ताखी हो जाए, मगर मैं आप सबसे और अपने डैडी से एक चीज की इजाजत जरूर चाहूंगा कि मैं अपने होने वाले साथी का परिचय खुद कराऊं। इजाजत है डैडी? हाँ इजाजत है। लेडीज एंड जेंटलमैन, हर इंसान अपने लिए एक ऐसा साथी चुनना चाहता है जो उसकी खुशी और गम में बराबर का साझेदार हो। मैंने भी अपने लिए एक ऐसा ही साथी चुना है जो सिर्फ और सिर्फ राजा से प्यार करता है। और वो साथी है ये। पल्लवी। क्या बात है डैडी? राजा, अगर ये मजाक है तो इसे यहीं खत्म कर दो। बेमौका मजाक बहुत महंगा साबित होता है। डैडी, ये मेरी जिंदगी का सबसे अहम फैसला है, ये मजाक कैसे हो सकता है? फैसला हमने किया था राजा,
और हमारी मर्जी के बगैर वो फैसला कोई नहीं बदल सकता। ये सारे मेहमान तुम्हारा छिछोरापन देखने के लिए नहीं, बल्कि ठाकुर सूरजभान सिंह के बेटे राजा और राणा साहब की बेटी मधु की मंगनी में शरीक होने के लिए आए हैं। वो मधु जिससे तुम प्यार करते हो। नहीं डैडी, मधु मेरी दोस्त है, प्रेमिका नहीं। मैंने मधु को कभी उस नजर से नहीं देखा और ना ही कभी चाहा है। मैंने चाहा है तो सिर्फ इस लड़की को, और मेरी शादी होगी तो सिर्फ इस लड़की से जिससे मैंने जन्म जन्म साथ निभाने का वादा किया है। आज फिर इस हवेली में 25 साल पुरानी कहानी दोहराई गई है। फिर किसी शरीफ इंसान की पगड़ी उछालकर तुमने अपने घमंड के पैरों तले रौंदने की कोशिश की है, और दोनों बार पगड़ी हमारी ही मिली तुम्हें। राणा साहब, मेरी बात तो सुनिए। बंद करो अपनी जुबान। तुम्हारी जुबान की अहमियत है क्या जो हमसे बात करने की जरूरत करे? आज हम बोलेंगे और तुम सिर्फ सुनोगे। इसी चौखट पे 25 साल पहले मेरी बहन ने अपनी जिंदगी का गला घोंट दिया था, और आज मेरी बेटी के साथ भी यही हुआ है। बार बार सिर्फ भगवान माफ कर सकता है, इंसान नहीं। और वो भी ऐसा इंसान, मुझ जैसा इंसान, जिसकी गैरत को तुमने बार बार ललकारा है। ठाकुरों के नाम पे तुम एक दाग हो। ठाकुर के औलाद नहीं तुम, दोगले हो दो। ठाकुर साहब, जबान संभाल के बात कीजिए। राजा, मैं आज चुप नहीं रहूंगा। इस घमंडी ठाकुर को बता देना चाहता हूं कि चूड़ियां हमने भी नहीं पहन रखी जो इसकी धमकियों से डर जाएंगे। कह दीजिए इनसे ये जब चाहे अपनी दिल की हसरत निकाल लें। बदतमीज, गुस्ताख, तेरी ये हिम्मत के बड़ों के सामने अपनी जुबान चलाए। हमने तुझे सीने से लगाकर रखा था, सर पर बैठने की इजाजत नहीं दी थी। तुमने तो अपना घटिया फैसला सबको सुना दिया। अब कान खोलकर हमारा फैसला भी सुन लो। इस घर में अगर कोई बहू आएगी तो वो राणा साहब की बेटी मधु ही होगी। वाह डैडी, मैं तो आपको आदर्श मानता था कि प्यार के लिए आपने दुनिया की परवाह नहीं की, मगर आज मालूम पड़ा कि आप कितने खुदगर्ज हैं। आज आप राणा की धमकियों से डरकर अपने बेटे के प्यार के दुश्मन बन बैठे। अभी तक तो तुमने हमारा हुक्म सुना है, अब हमारी चेतावनी भी सुन लो। उस लड़की के साए से भी तुम दूर रहोगे। आपका हुक्म सुन लिया, लेकिन मैं अपनी जिंदगी से दूर नहीं रह सकता। सूरजभान, तुम्हारे बेटे का फैसला हमने सुन लिया, अब हमारा फैसला भी सुन लो। उसकी नादानी की वजह से अगर हमारी बेटी को कुछ हुआ तो हम तुम्हारे खानदान की जड़ों को उखाड़ कर फेंक देंगे। नहीं राणा, दोस्त, तुम एक बार फिर गलतफहमी का शिकार हो रहे हो। मधु, दरवाजा खोलो। मधु, दरवाजा खोलो। दरवाजा खोलो बिटिया, अपने बूढ़े काका को कितना रुलाओगी? दरवाजा खोलो। मधु, दरवाजा खोलो बेटी। हे भगवान, मैं क्या करूं? मधु, मधु, दरवाजा खोलो बिटिया। हम तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करेंगे बेटी, जो तुम चाहोगी वही होगा। दरवाजा खोलो। मधु, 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 मधु बेटी। मधु, ये क्या किया मधु तुमने? मधु, बंद कीजिए रोना धोना। मेरी बिटिया को कुछ नहीं होगा। इसकी हर तमन्ना हम पूरी करेंगे, चाहे हमारी अपनी जान क्यों न चली जाए।
बंसी काका, गाड़ी निकालो। अच्छा जी, जल्दी करो। अपनी बेटी को चारा बनाकर मेरे बेटे के सामने डाल दिया। अगर दौलत की इतनी ही हवस थी तो अपनी बेटी के पांव में घुंघरू बांध दिए होते। नहीं ठाकुर साहब नहीं, इतना नीचा मत दिखाइए कि मैं बिरादरी के सामने नजरें न उठा सकूं। बाबा, नजरें झुकाकर नहीं, गर्व से सर उठाकर कहिए कि आपकी बेटी ने कोई पाप नहीं किया, प्यार किया है जिसे देवी देवताओं ने तपस्या माना है। अगर प्रेम करना पाप है तो राधा कृष्ण ने भी पाप किया था। ठाकुर साहब, आप मेरे बाबा से नहीं मुझसे बात कीजिए। राजा से प्यार मैं करती हूँ। छल कर रही है तू। तेरी औकात ही क्या है जो हमारे बेटे से प्यार कर सके? एक बात याद रखना लड़की, हमने अपने दोस्त राणा साहब को वचन दिया है कि उनकी बेटी हमारे घर की बहू बनेगी, और हम अपना वचन पूरा करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। खून की नदियां भी बहा सकते हैं। भूल जा राजा को, निकाल दे उसे अपने दिल से। अगर उसकी आवाज भी सुनाई दे तो कान बंद कर लेना अपने। राजा का सिंहासन मधु का दिल है, सिर्फ मधु का। सच्चाई तो यह है ठाकुर साहब कि राजा पल्लवी से प्यार करता है, मधु से नहीं। वो मेरे दिल में देवता की तरह विराजमान है। ठाकुर साहब, मंदिर से मूर्तियां निकाली नहीं जाती, हाँ चुराई जरूर जा सकती हैं, जो आपके दोस्त की बेटी मधु कर रही है। कहना है तो जाकर उससे कहिए कि वो राजा को भूल जाए, निकाल दे उसे अपने दिल से। अगर राजा को कोई भूलेगा तो वो मधु होगी, पल्लवी नहीं। चलो बाबा। हमारे प्यार को मिटाने वालों की अपनी हस्ती मिट जाएगी साथी। मंदिर में शादी के बाद हमारा प्यार इतना पवित्र हो जाएगा कि शैतान भी सर झुकाने पर मजबूर हो जाएगा। साथी, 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 चलो साथी, मेरे साथ चलो। कहाँ? अग्निकुंड तैयार कर कर आया हूँ। हम लोग शादी करेंगे अभी, इसी वक्त। क्या तुम्हारे घर वाले हमें आशीर्वाद देने आएंगे? उन सबको छोड़कर आया हूँ मैं तुम्हारे पास। रिश्तों और दौलत की हर वो दीवार गिरा कर आया हूँ जो हमारी मोहब्बत के बीच आए। उन सबको छोड़कर आया हूँ जो दौलत और जागीर के घमंड में चूर हैं। चलो साथी, जल्दी चलो। सब कुछ छोड़कर यहाँ क्या पाने की उम्मीद में आए हो? अपने साथी को, अपने प्यार को, अपनी जिंदगी को। हर चीज की कीमत होती है साथी। तुम तो कंगाल होकर आए हो। अब तुम्हें यहाँ कुछ नहीं मिलेगा। जाओ, लौट जाओ बाबू। पल्लवी, तुम जानती हो तुम क्या कह रही हो? तुम तो प्यार की पुजारन थी। तुम्हें दौलत का लालच कहां से हो गया? मेरे प्यार का इस तरह मजाक मत उड़ाओ पल्लवी। मजाक उड़ाने की रस्म तो सिर्फ बड़े लोगों में होती है बाबू। हम गरीब तो हमेशा हकीकत से टकराकर अपना सर फोड़ते रहते हैं। हमारी जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई होती है दौलत, जिसके सपने हर गरीब देखता है। हमने भी देखे थे, लेकिन तुमने चूर चूर कर दिए। अब तुम हमें क्या दोगे? इसका मतलब तुमने मेरी हैसियत से प्यार किया था, मेरी दौलत की चाहती तुम्हें। तुम क्या समझते हो? तुम्हारी सूरत पर मैं मिटी पल्लवी? सूरतों में क्या रखा है बाबू? पल्लवी को चाहिए सोना चांदी, हीरे मोती, नौकर चाकर, गाड़ी बंगला। बकवास कर रही हो तुम, नाटक कर रही हो, मेरे सब्र का इम्तिहान ले रही हो। जुआ खेला था हमने, लेकिन पासा उल्टा पड़ गया। हमने तुम्हें अपने प्यार के जाल में इसलिए फंसाया ताकि तुम हमें महलों में रख सको, दुनिया भर का आराम दे सको। मगर तुम तो हमें इस झोपड़ी से निकालकर बेघर करने आ गए। जाओ बाबू, अब इस दिल के दरवाजे तुम्हारे लिए हमेशा के लिए बंद हो गए हैं। ये प्यार की दस्तक से नहीं, दौलत की खनक सुनकर ही खुल सकते हैं। झूठ बोल रही है तू। औरत दूसरे के दिल को तो खिलौना समझ सकती है, लेकिन अपने दिल से नहीं खेल सकती। खा मेरे सर पे हाथ रखकर मेरी कसम कि तूने मुझसे प्यार नहीं किया। पल्लवी ने तुमसे कभी प्यार नहीं किया, सिर्फ तुम्हारी दौलत से किया था।
पल्लवी, तूने घोर पाप किया है। मेरे दिल को नहीं तोड़ा, एक प्यार के मंदिर को ढाया है। भगवान करे तेरे दिल में कभी प्यार पैदा ना हो।